नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे तमाम नाज़रीन, मुहब्बीन और जितने भी दोस्तों अहबाब हैं, सब की ज़िंदगियों में खुशहालियाँ, बरकतें अता फ़रमाए। आज की वीडियो में हम एक अहम नुस्ख़ा बताने के लिए जा रहे हैं। बड़े से बड़े हकीम लोग और जितने दानिशमंद हज़रात हैं वो अक्सर व बेशतर ऐसे ही नुस्ख़ों का इस्तेमाल करते हैं। आज सिर्फ़ हम बताने जा रहे हैं कि आपको बलगमी खांसी के लिए क्या करना है। अब सर्दी का मौसम शुरू हो रहा है। अक्सर व बेशतर हमारे बूढ़े वालिदैन और हमारे अक्सर नाज़रीन किराम इस खांसी का शिकार रहते हैं और परेशान रहते हैं। दूसरे लोग भी इस तरह के मर्ज़ के लोगों से दूर रहना चाहते हैं, तो उनके लिए आसान और बहुत फ़ायदेमंद एक छोटा सा नुस्ख़ा मैं बता रहा हूँ। क्या करना है। असलसूस मक्सर एक ये देसी दवाई होती है, जड़ी बूटियों की, इसका नाम है। तो दोस्तों ये एक दवाई होती है असलसूस मक्सर। ये 6 माशा लेना है। माशे का वज़न अक्सर हमारे नौजवान भाई और बच्चे नहीं जानते, उनको मैं वज़न बता देता हूँ माशा कितना होता है। एक माशा 8 रत्ती का होता है और एक रत्ती 8 चावल के दाने। अब एक माशा जब 8 रत्ती का होता है तो 6 माशा कितनी रत्ती का हो गया। 8 दूनी 16, 8 तिया 24, 8 चौक 32, 8 पंजे 40, 8 छंग 48, 48 रत्ती का जो है 6 माशा हो गया। तो 6 माशा आपको असलसूस मक्सर लेना है और फिर जुफ़ाए खुश्क 6 माशा लेना है। ये भी काली मिर्च 2 माशा लेना है। इन 3 चीज़ों को लेकर कूट छान कर काली मिर्च के बराबर गोलियां बनाकर साए में खुश्क कर लें। ये 3 चीज़ें असलसूस मक्सर 6 माशा, जुफ़ाए खुश्क 6 माशा और काली मिर्च 2 माशा। ये 3 चीज़ें कूट छान कर, जितनी काली मिर्च होती है चने से छोटी होती है उसके बराबर आप गोलियां बना लें और साए में खुश्क कर लें। ज़रूरत के वक्त मुंह में रख कर चूसें। सारा बलगम जो सीने में जमा हो गया है आसानी से खारिज होकर खांसी को आराम होगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। ये अहम नुस्ख़ा हमने बताया है। आप हज़रात जो इस मर्ज़ के शिकार हैं वो इसको करने की कोशिश करें और इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम खुद भी ये नुस्खे बनाकर बेचने की कोशिश करने के लिए जा रहे हैं। आप हज़रात दुआओं में याद रखें। मौला हमारे तमाम मुस्लिम भाइयों को हर मर्ज़ से शिफा अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम। दुआओं में याद रखें।